two electrocution cases that have shocked Assam. The first took place at one of Assam's famous tourist attractions, the Bhupen Hazarika Hamadi Khetra in Guwahati, where sheer callousness of the management of premises led to the death of a promising youth. The second case is from Dima Hassau, where careless attitude of APDCL authorities has left an infant battling for his life. Shockingly, in both cases, no visible action has been taken on ground so far to bring those responsible for the incidents to book. Now, can you imagine a person dying of electrocution during a visit to the Bhupen Hazarika Samadhi Khetra, the third most famous tourist attraction in Assam after Goddess Kamakhya Temple and Kaziranga National Park? Well, that is what exactly happened when 16-year-old Shibom Roy ventured into the memorial site with his father. Little did the boy and his family know what lay in store. Well, a pall of gloom has descended on the residents of Dilip Kumar Roy of Shankaranagar area in Pandu, Guwahati. Well, Roy has lost his 16-year-old son who got electrocuted at Bhupen Hazarika Hamadi Khetra on Wednesday. 16-year-old Shibom came in contact with a naked live wire that was lying unnoticed and touching a fence along the stairs near the fountain and got electrocuted. Shibom's helpless father ran from one hospital to another but to no avail. Who is responsible for the loss of this young life? Will any amount of compensation be enough for the family? How could those responsible for the upkeep of the memorial site and its premises be so callous in their approach? Well, these are several questions that arise at this point in time. And our Chief of Bureau, Arindam Das, spoke to the inconsolable family members of the 16-year-old victim, Shibom's father, who narrated his ordeal. Listen in. Jua tha hamara ladka ghar mein hai, wo bola, pita ji, hum ko ghumne ke liye le chalo, kahin jayega. To hum liya gaya, pehle Krishna Mandir gaya hai, uske baad to ghum ke aaya hai Jalukbari, Jalukbari वहाँ उतर के हम पूछा उसको जे बाबा यहाँ में घुसेगा क्या, कहे हाँ पिताजी घुसेगा, चलो हम आया तो घुस के चल जाता है हम तो। हम लोग गया है क्या उधर, पहले दाने तरफ घुसा है, घुस के तो जो ऊपर वाला जो मंदिर है उस वो जो समाधि का उसमें उठा है, उठा के उधर जब इधर से आया है नीचे आने के बाद वो थोड़ा घुमा है, घूम के रेलिंग पर हाथ लगाया, तो हाथ लगाने का साथ साथ उसको शॉट किया है। वो हमको बोला पिताजी हमको खींचिए, हमको खींचिए, हमको टान रहा है, तो हम साथ साथ उसको खींचा और हम पकड़ लिया। तो उसके बाद वो हम उसको पूछा बाबा क्या हुआ, वो बोला है जी पिताजी हमको शॉट लगा है, उसको बोल के वो पूरा सेंसलेस हो गया। तो उसके बाद हम बहुत चिल्लाया से हेल्प मी हेल्प मी, उतना वहाँ में जो था सिक्योरिटी था पुलिस था कोई नहीं आया, मगर दो यूनिवर्सिटी का जो स्टूडेंट था वो दो लड़का आया और हमको पकड़ के लेके गेट के बाहर लेके ऑटो पकड़ दिया। तो उसके बाद हम लोग ले गया आयुर्वेदिक मेडिकल में, वहाँ में जो ले गया वो देख के बोला है जी नहीं कंडीशन अच्छा नहीं है, इसको GMC में ले जाओ। तो GMC में जाने से टाइम लगेगा, जो ऑटो वाला तब बताया जे नहीं GMC जाने से तो टाइम लगेगा, रास्ता में जाम है, तो कोई बगल वाला नर्सिंग होम में ले जाता है। कहा ठीक है ले ले जाओ, पहले सोइकिया में ले जाओ। सोइकिया में जब लाया सोइकिया में गाड़ी में चेक किया, ऑटो में डॉक्टर देख के बोला है ये हमें नहीं होगा, आप लोग संजीवनी में ले जाओ। तो संजीवनी में हम लोग ले गया, देख के बाद में 10 मिनट के बाद वो लोग रिजल्ट दिया जे आई एम सॉरी इट इज डेट। किसकी गलती से हुआ है ये? ये पहला जो गलती है बोलने से वो हमारा पहला गलती है, हम घूमने के ले गया तो घूम के तो सब आदमी जाता है, तो जब वहाँ में घुसा है वहाँ में जो गलती हुआ है वो वहाँ में जो गार्ड था सिक्योरिटी था जो इंचार्ज था
उसी का गलती है, उसी का गलती से हम लोग हमारा बच्चा हराया। जो खुला तार छोड़ दिया था ऐसे? नहीं, खुला तार ना क्या था वो मालूम नहीं है, मतलब बाद में हम लोग सुना जे वहाँ में तार खुल के मैंने तार गिरा है रेलिंग में, किंतु वो लोग वो ठीक नहीं किया, तो हम लोग को वो नहीं पता है जो हमें तार गिरा है, बच्चा को क्या मालूम होगा जो हमें तार गिरा है। अब शाम को तब 6:30 बज गया, दिखाई भी नहीं देता है अच्छा से, तो सबको तो ध्यान है ऊपर में, वो ऊपर में जो कैमरा है वो देख के पीछे पीछे में आ रहा है, उसके बाद उसे हाथ दिया है, उसी का गलती से सब हुआ है। अभी आप क्या मांग करते हैं? हम क्या मांगेगा, मांगने से तो हमारा बच्चा नहीं आएगा ना, हम लोग यही मांगता है जिसका गलती से ये हुआ है उसको कोई ना कोई सजा होना चाहिए कठोर, जो दोबारा ऐसा नहीं होगा, यही मांगता है हम लोग, और क्या मांगेगा, मांगेगा तो देगा क्या सरकार, हमको बच्चा तो नहीं देगा ना, बच्चा मांगने से कोई देगा बच्चा? ये तो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट की वजह से हुआ है। इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट मतलब इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट का कोई गलती नहीं है, जो वहाँ में इलेक्ट्रिसिटी का जो इंचार्ज है उसी का गलती हुआ है पहला गलती, और जो मैनेजमेंट कमेटी है उसको भी तो देखना चाहिए ना, तो हम लोग सुना है देखा, पहले तो हम लोग नहीं गया, सुना है जो बहुत दिन से वो तार वहाँ में गिरा है, बहुत आदमी बोला है जो ये ठीक करो ठीक करो, वो लोग ठीक नहीं किया है, तो बहुत दिनों से ऐसे ही बिना देखे ही चल रहा था वैसे। हाँ, बिना देखे चल रहा है, तो इतना दिन वहाँ में करंट शॉर्ट नहीं हुआ है, बारिश हुआ है उसके बाद है तो थोड़ा लीक था तार में, उसी वक्त उसी के कारण से शॉर्ट हुआ है। आपका बेटा कितना साल का था? 16 साल का था, मैंने 16 थोड़ा ज़्यादा होगा, इस बार वो क्लास 10 फाइनल दिया है बच्चा, इतना हमारा प्यारा बच्चा था, हम लोग क्या बोल रहे हैं, हमारा दिल से हम उसको बेस ज़्यादा प्यार करता है, आज तक हमको उसको गाली नहीं दिया, वो ऐसा काम नहीं किया जो हम उसको गाली दे सके, इस लड़का को हम लोग सुहा में जाकर हम लोग हराया, इससे क्या दर्द को न्याय चाहिए। हाँ, हमको न्याय चाहिए, हमको उसके लिए न्याय चाहिए, क्यों हुआ क्यों गलती किया, हमको ये न्याय चाहिए, हमको ये लगेगा जब बार बार ऐसा होगा, दूसरा बच्चा को हमारा जो हो गया तो हो गया, तो कभी भी दूसरा बच्चा को ना हो, इसके लिए हमको चाहिए ये। आपका बेटा पढ़ाई में बहुत अच्छा था? हम बहुत अच्छा था, उसको तो बोला है जब पापा हमको फर्स्ट डिवीज़न तो रहेगा लेकिन लेटर भी रहेगा, तो हम लोग लेटर का इतना ऐसा नहीं किया है भरोसा, तो फर्स्ट डिवीज़न रहेगा उसका। जी हाँ, हम कैसे चलूँ कैसे क्या करूँ, बड़ा लड़का है, 2-3 साल बाद उसको कोई ना कोई कुछ मिलेगा, तो सब हमारा बर्बाद हो गया। पैसों घटना घटी उसके लिए उसका जहाँ जहाँ लोग था वहाँ पर उसका गलती है, इलेक्ट्रिक का जो इसका इंसार है उसका भी गलती है, क्योंकि पहले से वहाँ पर तार गिरा हुआ था, फिर क्यों वो लोग ने ठीक किया, दूसरा को भी बच्चा को जाते हैं ना घूमने के लिए, तो मेरा बच्चा गया आज उसको लग गया, वो चला गया, हमको नहीं मिलेगा ना, वो दूसरा का बच्चा भी जाएगा ना वहाँ पर घूमने के लिए, सेम केस होगा उसका भी बच्चा चला जाएगा, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, वो चाहिए हमको इंसाफ चाहिए, उन को सजा मिले, इंसाफ चाहिए, जो किसी का बच्चा भी यहाँ पर नहीं होना चाहिए। कैसा था शुभम? बहुत अच्छा था, वो कहीं भी कोई कुछ गलती भी नहीं करता है, हमेशा घर में ही रहता है, सिर्फ गेट के पास जाता है, घर में ही रहता है, बाउंड्री के अंदर कहीं भी नहीं जा, कोई घूमने के लिए इच्छा है तो बोल देता है हमें घूमने के लिए जाना है, कोई खाने की इच्छा है वो भी बोल देता है, खुद कभी भी लेकर नहीं आती है, हम लोग उसको लेकर देता है, क्या खाना है क्या नहीं खाना है वो बोल देता है, हम खरीद कर ले देता है उसको, फिर वो ऐसा क्यों किया वो लोग, वो हम ले गया उसको, उन लोगों का गलती है, क्यों किया ऐसा? अभी आप क्या मांग करते हैं? हम मांग करते हैं उन लोगों को सजा मिले जो दूसरा का भी हुआ, ठीक है, तो उनका पापा का एक और लड़का है, ऐसा नहीं होना चाहिए, उसका भी भविष्य है, दूसरा भी है ना।
Well, the Bhupen Hazarika Homadi Khetra is maintained by the State Cultural Affairs Department.